सो यो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज मैं आपको अपनी एयर पिस्टल दिखाऊंगा। ये बहुत ही बढ़िया एयर पिस्टल है गाइस। देख सकते हो कि इसकी कीमत है 500 रुपये। और गाइस ये ख़राब हो गई थी, आज इसको रिपेयर किया। तो ये बढ़िया है। तो अब आपको चला के दिखाते हैं। सो गाइस चला के दिखाते हैं अब आपको ये। तो गाइस चलाता हूँ अब मैं इसको। तो गाइस इसकी बढ़िया आवाज़ है। तो ऐसा ये बढ़िया ही एयर पिस्टल है। तो इसकी आपको मैं और इन्फॉर्मेशन दे दूँ तो ये गाइस गुब्बारे फोड़ते वक्त भी यूज़ होती है। तो इसका ट्रिगर बढ़िया है। तो कैसा बस इस वाली वीडियो में सिर्फ इतना ही। लाइक करना और शेयर करना एंड कमेंट करना।